तो हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं इनविंसिबल वन। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबाना, जिससे आपको सारी नोटिफिकेशंस मिल जाएं। दोस्तों, मेरे इंस्टाग्राम आईडी का लिंक के साथ मेरे रेफरल प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो उसे एक बार जरूर चेक कीजिएगा। एंड गाइस, अगर आप ऑल ओवर इंडिया किसी भी टाइप की एयर गन, साउंड गन्स, एयर एसेसरीज ऐसी कोई भी चीज़ बाय करना चाहते हैं तो एक नंबर आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, आप इस नंबर पे व्हाट्सअप कीजिए और आप कोई भी एयर गन रिलेटेड चीज़ बाय कर सकते हैं। आपके घर तक होम डिलीवर कर दी जाएगी। ठीक है गाइस। तो दोस्तों, ये वाली गन इंडियन डियाना गन है, जो मतलब जो डियाना जर्मन गन होती है उसकी जो कॉपी है ये इंडियन डियाना। तो गाइज, इस गन का रिव्यू वीडियो मैंने कल बनाया था। एंड गाइज, इस गन के अंदर दो बहुत ही बेहतरीन फीचर्स हैं। वो क्या है मैं अभी आपको बताता हूँ। पर कल मैंने इसका रिव्यू वीडियो बनाई थी तो काफ़ी लोगों ने मुझे कहा भाई इसकी पावर वीडियो बनाऊं। तो गाइज, आज इसकी मैं पावर वीडियो लेके आया हूँ। पर पावर वीडियो के साथ साथ एक आपको कंपैरिजन के लिए कई लोग मेरे से पूछे थे भाई साइज कितना है। तो गाइज, ये देखो, इसका साइज ऑलमोस्ट आर्मर के जितना है। ठीक है। एंड गाइज, इसका बैरल आर्मर से 1 इंच छोटा होगा, पर आर्मर का बैरल यहां पे खत्म हो जाता है, उसके आगे एक्सटेंशन है साइट लगाने के लिए। इसका बैरल देखने में छोटा है पर आर्मर से लंबा है, क्योंकि जो इसकी साइट है वो बैरल के ऊपर आती है सीधा, कोई एक्सटेंशन कुछ नहीं है। ठीक है। क्योंकि इसकी साइट जो पोस्ट साइट है आर्मर की ओपन साइट है। ठीक है। इसकी पोस्ट साइट है, गार्डेड पोस्ट साइट है, शील्डेड पोस्ट साइट है, और वो बैरल के डायरेक्टली ऊपर आती है। तो गाइस, इसकी लेंथ आर्मर की जितनी है एंड वेट भी आर्मर के जितना है। और ये पूरी वुड कंस्ट्रक्शन है और ये पूरा मेटल कंस्ट्रक्शन है ऊपर वाला। ठीक है। एंड गाइस, जो दो इंपॉर्टेंट फीचर्स थे वो मैं आपको बताता हूं, फिर पावर टेस्ट करते हैं। तो गाइस, ये देखो, आर्मर एक मॉडर्न लुक में गन है, तो उसमें स्कोप रेल है ना। गाइस, ये ओल्ड लुक में गन है, फिर भी इसके रिव्यू वीडियो में मैंने आपको बताया था कि इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट फीचर ये है कि इसमें ट्रेडिशनल लुक होते हुए भी एक स्कोप रेल है। तो मतलब इसके ऊपर आप स्कोप लगा सकते हो। तो काफी लोगों को चाहिए कि ट्रेडिशनल गन हो पर स्कोप लग सके, तो वो ये गन जरूर बाय करें, क्योंकि ये वन ऑफ द बेस्ट गन्स है जो ट्रेडिशनल लुक के साथ आती है, जिसमें ये देखो स्कोप माउंट है, इसमें आप स्कोप भी लगा सकते हो। तो किसी को भी अगर स्कोप वाली गन चाहिए थी तो ये गन जल्दी से जल्दी बाय करें, क्योंकि आउट ऑफ स्टॉक बहुत जल्दी हो सकती है। एंड गाइस, दूसरा स्पेशल फीचर इसका जो था कि इसके अंदर स्प्रिंग लोडेड बॉल जॉइंट सिस्टम है। गाइस, आर्मर में भी नॉर्मल मेटल का पीस होता है जिससे बैरल लॉक होता है। ठीक है। इसके अंदर क्या कहते हैं, मेटल बॉल एंड स्प्रिंग सिस्टम है, मतलब एक तरह से बॉल जॉइंट सिस्टम है, जिससे इसके अंदर एक मेटल का बॉल है जिसके ऊपर स्प्रिंग लगी हुई है। तो जब आप इसको बंद करते हैं बैरल को, बॉल आगे की तरफ हो जाता है स्प्रिंग की वजह से, और आपका बैरल इतनी अच्छे तरीके से लॉक होता है कि बहुत अच्छी एक्यूरेसी आती है। और किसी ने अगर वो बॉल जॉइंट देखना है तो मेरी पुरानी जो रिव्यू वीडियो है वो जाके देख लो, उसमें आपको बॉल जॉइंट मैंने बहुत अच्छे तरीके से दिखाया हुआ है। तो चलिए गाइज, अब जल्दी से जल्दी एक पावर टेस्ट करते हैं प्लास्टिक की प्लेट पे, हार्ड प्लास्टिक प्लेट पे, जिससे हमने पहले भी आर्मर पे टेस्ट किया था। एंड फिर इस वीडियो को एंड करते हैं। तो चलिए गाइज, पावर टेस्ट की तरफ। ये हमने सेट कर दिया है। एंड गाइज, हम यहाँ पे नीचे वाली साइड शूट करेंगे, क्योंकि ऊपर मैं पहले ही शूट कर चुका हूँ, तो नीचे वाली साइड शूट करेंगे। और प्रिकॉशन के लिए मैंने पीछे एक टाइल का पीस भी रख दिया है, क्योंकि पीछे वुडन है, तो पीछे अगर पैलेट पास होता है तो टूट भी सकता है, इसलिए मैंने टाइल भी रख दिया है। तो गाइज, मैं पैलेट लेके आता हूँ, फिर इसको लोड करते हैं। तो गाइज, हम यूज कर रहे हैं इंडियन मेड पॉइंटेड लेड पैलेट। तो गाइज, अब लोड कर रहा हूँ, इसकी आवाज सुनना कितनी स्मूथ है। तो गाइज, अब ये देखो, ये लोड हो गया। अब इसकी जो बॉल जॉइंट है उसकी आवाज सुनना। और गाइज, इसमें भी राइफल्ड बैरल है, तो ये देखो बहुत अच्छे से लॉकिंग सिस्टम है। एंड गाइज, अब इसको 5 मीटर से शूट करेंगे। तो मैं पीछे जा रहा हूं। एंड गाइज, ये शूट हो गया है। एंड गाइज, बहुत ही बेहतरीन शूट हुआ गाइज। ये देखो, यहां पे शूट हुआ है और इतना बड़ा होल इसने बना दिया है। प्लेट पूरी हार्ड प्लास्टिक है, ये देखो, और ये पूरी यहां से पेनिट्रेट हो गई। ये देखो, इतना बड़ा होल इसने बनाया पूरा, यहां से जाके इतनी ज्यादा पेनिट्रेशन इसने की है पूरी। ये देखो, प्लेट इसने पूरी इतनी मोटी प्लेट ये पीछे से बिल्कुल तोड़ दी हुई है। एंड गाइज, ये पैलेट भी रिकवर हुआ है। पैलेट पीछे जाके बजा था और अभी भी काफी गर्म है। पैलेट पीछे टाइल पे जाके बजा था। प्लेट को तोड़ने के बाद भी पैलेट में इतना दम था कि वो टाइल को जाके बजा और पूरा फ्लैट हो गया। तो गाइज, ये देखो, ट्रेडिशनल लुक के साथ इसकी पावर भी बहुत ही ऑसम है। तो कैमरे पे तो आपको और अच्छी लुक आई होगी। तो आई होप यू लाइक माय वीडियो। थैंक्स फॉर वाचिंग गाइज। लाइक से सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन। तो गाइज, मेरे फोन की बैटरी खत्म हो गई थी, जिससे मेरे को वीडियो में कट लाना पड़ा, क्योंकि मैं ट्राइपॉड पे रख के रिकॉर्ड कर रहा था और मेरी फोन की बैटरी ओवर हो गई, मुझे पता भी नहीं लगा। तो इसलिए वीडियो में कट आ गया। तो मैं फिर से गाइज अपना जो मैंने बोला था रिपीट करता हूँ। तो गाइज, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो, इसकी पावर आपको अच्छी लगी हो, तो प्लीज लाइक से सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन जरूर दबाइएगा।
बेल आइकन दबाने के बाद ये दोस्तों के साथ भी ये वीडियो शेयर कीजिए। एंड अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। एंड गाइस अगर आप ऑल ओवर इंडिया इस टाइप की एयरगन या फिर ये वाली एयरगन बाय करना चाहते हैं तो नंबर आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, आप व्हाट्सएप करके बाय कर सकते हैं। एंड विद इन 7 डेज ये आपके घर में होम डिलीवर कर दी जाएगी। तो गाइस बाय करने के लिए व्हाट्सएप जरूर कीजिएगा। इसकी लुक देखिए कितनी प्यारी है ट्रेडिशनल लुक में, और जो पैलेट इसने यूज किया था वो यहाँ पड़ा हुआ है। एंड गाइस इतनी इसमें पावर थी कि पैलेट के जो छोटे छोटे टुकड़े यहाँ पड़े हैं, प्लेट के छोटे छोटे टुकड़े यहाँ पड़े हैं। एंड ये देखो गाइस प्लेट, और ये मेरा ट्राइपॉड। प्लेट में बहुत अच्छा इसने बड़ा बड़ा छेद किया है, मतलब इसके अंदर पावर आई थिंक ऑलमोस्ट सिमिलर टू VX है। एंड थोड़ी सी पावर आर्मर से कम होगी पर ऑलमोस्ट सिमिलर टू VX इसमें पावर है, और इसमें स्कोप भी लग जाएगा। और बॉल जॉइंट सिस्टम है, वो आप वीडियो मेरी देख सकते हैं। तो इस लुक में ये बहुत ही बेहतरीन गन है, वुड की क्वालिटी बहुत ही बेहतरीन आप देख ही सकते हैं। तो आई होप यू लाइक माय वीडियो, थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, बाय। एंड गाइस संडे 8 से 8 साढ़े 8 के बीच में मैं लाइव आऊंगा, उसमें मैं अपना फेस रिवील करने लगा हूं, तो सारे आप मुझे देखने जरूर आना। सो गाइस टाइमर सेट कर लो अपने लिए, क्योंकि कल 8 साढ़े 8 बजे संडे को रात को लाइव होऊंगा, फेस रिवील करूंगा। एंड गाइस आई होप यू लाइक माय वीडियो, लाइक शेयर सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाओ, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करो। इंस्टाग्राम पे पर्सनल मैसेज करना है तो फॉलो करो इंस्टाग्राम पे, लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है। व्हाट्सएप नंबर जो स्क्रीन पे आ रहा है इस पे आप व्हाट्सएप करके बाय कर सकते हैं ये वाली गन, या फिर किसी भी टाइप की गन, किसी भी टाइप की एयरगन। हमारे पास साउंड कॉक्स भी हैं, पैलेट्स भी हैं। ये गन आप बाय करोगे तो आपको साथ में, या फिर कोई भी गन बाय करोगे आपको साथ में फ्री कॉक्स, फ्री डिलीवरी एंड फ्री पैलेट्स तो मिलेंगे। सो गाइज आई होप यू लाइक माय वीडियो, थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइज, बाय। तो व्हाट्सएप जरूर करो अगर कुछ भी बाय करना चाहते हो, जो व्हाट्सएप नंबर है स्क्रीन में भी है, डिस्क्रिप्शन में भी है। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइज, बाय। और बैटरी ओवर ना होती तो बहुत ही सीमलेस वीडियो होती, पर आई होप यू लाइक माय वीडियो, बाय गाइज।